السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، پجن ٹاکس میں خوش آمدید برادر۔ آج دوستوں میں بیٹھا ہوا تھا تو جو بچے میں نے روکے ہیں وہ میں نے شوق کیا، تو مجھے بڑا مزہ آیا کہ میں نے صحیح جو اپنی بریڈ کے کچھ کبوتر روکے ہیں، بچے روکے ہیں، تو میں نے سوچا کہ میں دوستوں کو بھی اس کا شوق کراؤں تاکہ دوست بھی جو ہے وہ اس سے انجوائے کریں اور شوق کو بہتر طریقے سے کر پائیں۔ دوستو، یہ کچھ بچے میں نے اپنے روکے تھے، تو میں نے سوچا آج مجھے شوق کر کے بڑا مزہ آیا، بڑا نشہ ہوا، تو میں کہا چلیں دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہیں کہ بچے جو میں نے روکے اپنی M16 بریڈ کے، وہ میں شوق کراؤں۔ سب سے پہلے تو اس کا بیلنس دیکھیں، دوستو اس کا بیلنس دیکھیں بچے کا، دیکھیں مطلب کہ یہ دیکھیں یہ کتنا چوڑا آگے سے اور پیچھے سے بالکل بند، اور آنکھ کا سائز دیکھیں، آپ کو دور سے نظر آئے گا کہ آنکھ کا سائز کافی بڑا ہے، اور ہیڈ کے بالکل ٹاپ کے اوپر ہے، ٹھیک ہے، اور ہیڈ گول ہے، سیدھا نہیں ہے۔ یہ چیزیں دیکھیں، یہ بچپن سے ہی اس طرح کے نکلتے ہیں، مطلب آپ کو پتہ لگ جاتا کہ یار یہ بریڈر ہے۔ دیکھیں اب اس کی، اب یہ بہت چھوٹا ہے، تقریباً 3-4 پر کا بچہ ہے۔ اس کی باڈی دیکھیں، آپ کو خود بخود آئیڈیا ہوگا، مطلب کہ یہاں سے شروع ہو رہی ہے اور یہ اوپر جا رہی ہے، اور یہ اوپر چوڑ لگا ہوا ہے، مطلب کہ یہ بریڈ الحمدللہ جس میں بھی کراس کی ہے میں نے، تو یہ رزلٹ دیا ہے اس نے ہر جگہ پہ۔ میرے پاس یہ تھوڑے رہ گئے تھے تو میں نے ابھی سوچا کہ اس کو مزید بڑھایا جائے، تو اس لیے میں نے بچے اڑانے کے لیے نہیں چھوڑے، یہ پھر روک لیے۔ ایک یہ ہے، ایک اس کا ایک اور بھائی ہے چھوٹا نکلا ہوا، وہ بھی میں آپ کو شوق کراتا ہوں۔ دوستو انتہائی خوبصورت ہیں، ابھی یہ بڑا ہوگا تبھی میں آپ کو شوق کراؤں گا ان شاء اللہ تعالیٰ۔ تو یہ دیکھیں، سب سے پہلے تو اس کا بیلنس چیک کریں نا، کتنا اچھا ہے، یہ دیکھیں مطلب دم شم دیکھیں، پر کیونکہ یہیں سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا آگے کتنا چوڑا ہے، اور پھر بالکل بند ہو گیا۔ یہ دیکھیں کندھے دیکھیں، ہڈی دیکھیں، ہڈی تو اس طرح کی ہڈی ہو تو پھر آپ بچے آگے رکھیں، سمجھ لیں پھر آپ کے جوڑے جو ہیں وہ آگے بھی چل پڑیں اور آگے بریڈر بچے نکالیں گے اگر اس طرح کی باڈی ہیں۔ یہ دوستو یہ تھوڑا سا بتانے کا اور شوق کرانے کا مقصد یہ ہے کہ دوست اس چیز کو سمجھ سکیں کہ بریڈر بچے آگے روک رہے ہیں تو ان کے اندر یہ کوالٹیاں ہوں تو وہ آگے آپ روکیں، وہ پھر آگے کام بھی کرتے ہیں 100%، کیونکہ میں یہ رزلٹ لے چکا ہوں، تو اس لیے میں آپ دوستوں سے شیئر کر رہا ہوں۔ تو چلے دوستو، آپ تھوڑے سے اس کے آئیز کلوز اپ کی طرف چلتے ہیں تاکہ آپ کو اور بھی تھوڑے سی پوائنٹس کے بارے میں پتہ چلے۔ یہ دیکھیں، یہ اس کا آئیز کلوز اپ ہے، دیکھیں ماشاء اللہ ابھی یہ بچہ ہے، اس کی آنکھ ابھی نیٹ ہوگی، مزید ابھی تھوڑی سی نیٹ ہوگی انشاءاللہ تعالی۔ اور دوستو یہ کبوتر، رزلٹڈ کبوتر دکھا رہا ہوں میں آپ کو، جو بچے بڑے مطلب کہ ہر جگہ پہ جب بھی چھوڑے انہوں نے پرفارمنس کیا ہی کیا ہے۔ نمی آنکھ میں خوبصورتی دیکھیں اس کی کتنی زبردست ہے۔ ابھی یہ بچہ آیا چھوٹا 4 پر کا میرے خیال میں، دیکھیں ماشاء اللہ، دیکھیں اس کے رنگ، دیکھیں ماشاء اللہ آنکھ کی نفاست، دیکھیں جالیاں، دیکھیں ابھی تو یہ بنے گا، ابھی تو یہ بنے گا ان شاء اللہ تعالیٰ، اور مزید بھی تب بھی میں آپ کو شوق کراؤں گا۔ دیکھیں ذرا ماشاء اللہ، دیکھیں دوستو ایویں نہیں ان کو روکتے، کیونکہ کچھ ایکسٹرا نکلتے ہیں بچوں میں سے تو پھر ان کو روکا جاتا ہے تاکہ آگے بریڈ چلائی جا سکے۔ یہ میرے بڑے فیوریٹ اور میرے بڑے دل والے کبوتر ہیں، میں بڑا ان سے ان کا نشہ لیتا ہوں، مزہ لیتا ہوں،
इसी ब्रीड के ऊपर वर्किंग कर रहा हूँ मैं, क्योंकि ये जहाँ भी छोड़े हैं उड़ाने के लिए छोड़े हैं, ये इन्होंने मज़ा करा दिया है। ये आँख होगी, अब इसका जी दोस्तों ये इसका चेहरा मोरा, ये देखिए ना इसकी गोल गोल है, इसका सर भी गोल है, अभी ये पट्टी है या पट्टा है, मगर बहुत ही हसीन कमाल का बन रहा है। चलो दोस्तों अब इसके पर का थोड़ा सा देखिए, पर बगल से लेके आखिरी परों तक देखिए, माशाल्लाह मजबूत तीली, और तीली का स्टाइल देखें, मैं चाह रहा हूँ शौक थोड़ा सा पता चले कि ब्रीडिंग के लिए जब अगर जोड़े लगाते हैं तो उनके बच्चे किस तरह के हों तो रोकें। और मज़ा तब आता है दोस्तों जब ब्रीडिंग के लिए बच्चे, हर बच्चे ही आप रोकें, फिर आपका समझते हैं कि आपकी ब्लड लाइन जो है वो बहुत अच्छी है और बहुत शानदार है, एक तरह की निकल रही है। ठीक है दोस्तों, ये इसका दूसरा पल्ला, बगल देखें, मतलब कि एक चीज़ इसकी दोस्तों गौर कीजिएगा, इसको रोका है, ये रोकने वाले बच्चे मैंने जोड़ा ही बड़ा फेवरेट लगा हुआ है, ये देखो दो कुछ मेटने की ज़रूरत नहीं है, हालांकि अभी बिल्कुल क्रीज में है, और ये देखें ना अभी है दो चार छः, मतलब चार पर कब हुआ है। ठीक है जी, अभी चार पर कब हुआ ये बच्चा, माशाल्लाह देखिए पट्टी देखें सर, तब सबसे पहले माशाल्लाह मज़ा आएगा दोस्तों, देखें ना इससे आगे से चौड़ा है माशाल्लाह, ये देखें देखिए आगे से कैसे चौड़ा है माशाल्लाह, अभी छोटा सा बच्चा है, पीछे देखें ऐसे बंद है, ये देखें ये देखें, साइज भी नॉर्मल साइज का मतलब के बनाया ये कि, और एक चीज़ ख़ास तौर पे देखें कि इसकी आँख का साइज़ दूसरे कबूतरों से ज़्यादा बड़ा है, देखिए आँख का डायल जो है वो बाकी कबूतरों से बड़ा है, मतलब कि ये इसकी साइज़ आँख का बड़ा है, देखिए देखिए। इस ब्रीड पे मैं आजकल थोड़ी सी वर्किंग कर रहा हूँ, ठीक है जी, मेरे बड़े फेवरेट कबूतर हैं, थोड़े कम हो गए थे, मैं कहा चले इनको अब बढ़ाएं ताकि आगे क्रॉस देने के लिए, बहुत ज़बरदस्त है इनके क्रॉस, इसके क्रॉस दे के उड़ाने के लिए भी छोड़े हुए, वो भी मैं आपको इंशाल्लाह शौक कराऊंगा, और उनको भी देखिएगा माशाल्लाह, देखें ज़रात देखें माशाल्लाह, अभी तो बनेगा ये छोटा है अभी, चले इसके अब इससे छोटे भाई का मैं शौक कराता हूँ जो अभी निकला हुआ है, ये देखें दोस्तों इससे छोटा भाई है, ये बहन है अभी तो बहुत छोटी है, आँख का डायल देखें कितना बड़ा है और कितनी आँख बाहर है इसकी सर से, देखें अब आइडिया होगा दोस्तों, थोड़ा सा और भी मैं करीब करके दिखाता हूँ, शायद ये पट्टी लग रही है, देखिए देखिए दोस्तों, और चेहरा मुरा देखें इसका माशाल्लाह, और क्वालिटी सेम होनी चाहिए ऐसी, जैसे कि पीछे से बांध दिया, देखिए कैसे बांध, छोटा बच्चा है बिल्कुल छोटा बच्चा, कन्नी का भी पर पूरा नहीं, बॉडी देखिए, मतलब कि ये देखे ना हर एक बच्चा इस तरह के होना चाहिए, फिर मज़ा आता है, फिर आप समझते हैं कि आपकी ब्रीड जो है ना वो चल पड़ी है, और फिर आप आगे रोकें कुंदे देखें इसके आगे से, वही चौड़ापन, कोई 19-20 का आपको फ़र्क नज़र नहीं आएगा, नर्म आदि का अगर कोई फ़र्क हो जाए तो हो जाए, तो वैसे जो है माशाल्लाह ये देखें ना, सबसे पहले आपके हाथ में आते ही जिस्म है, आँख और पर आप बाद में देखते हैं, सबसे पहले बॉडी आती है हाथ में, ये देखें बॉडी, ये इसकी ये गोल, ये देखें अभी छोटा बच्चा है, और यहाँ ऊपर इसके जोड़ लगा बिल्कुल ऊपर,
और पता लगता है कि अभी भी माशाल्लाह इसका बड़ा नरम और बंद जोड़ है। ठीक है दोस्तों, ये देखें इसकी पूरी पूरा पहले ओवरव्यू करें। कलर कलर वही है, रंग वही है, रूप वही है, चेहरा मोरा वही है। देखें आँख का डायल वही बड़ा है। देखें ज़रा आँख का डायल बिल्कुल बाहर है। देखें चोंच और ये पंचे देखें दोस्तों। ये लाजमी देखें कैसे ज़बरदस्त पंजे हैं इसके, से पतले लंबे सिमटे हुए बेसिकली। देखें ये कबूतर परवाजी है देखें, और नाखून देखें कैसे हैं ज़बरदस्त, माशाल्लाह क्या बात है। दुम देखें, अब देखें ना बाकी चीज़ें तो फिर बंदा बाद में देखता है ना, पहले तो ये चीज़ें ही हाथ में आती हैं, नज़र में आती हैं। ये देखें अभी छोटा है, कन्नी का भी पर पूरा नहीं है। देखें परों का स्टाइल वही है, देखें माशाल्लाह वही, कोई फ़र्क नहीं है, मतलब एक ही डाई से निकले जा रहे हैं। आइए देखें, आइए देखें, माशाल्लाह मतलब के मज़ा तब भी आता है दोस्तों कि जब दोनों आगे बच्चा माँ बाप से भी अच्छा निकलना शुरू हो जाए, इसका मतलब यह है कि वो आपका जोड़ा ओके है। यकीन करें इनकी बॉडियाँ देख के ना तो बंदा कहता है यार क्या बात है। अभी इसकी आँख देखे, अभी ये बनेगी आँख इसकी। चलो मैं इसको थोड़ा सा और आपको दिखाता हूँ इसकी आँख। अभी ये छोटा बच्चा है देखे, अभी इसकी आँख नीट होगी माशाल्लाह। ये मेरे फेवरेट कबूतर है जी माशाल्लाह, इनके ऊपर ही वर्किंग जो चल रही है। ये बढ़ जाएंगे तो अल्लाह किया आगे कबूतरों में क्रॉस हो जाएंगे उड़ाने के लिए, जब तेरे मर्जी बंदा बना लेता माशाल्लाह। देखे माशाल्लाह, ये इसका दूसरी आईज क्लोजअप है। देखिए अभी छोटे छोटे बच्चे हैं माशाल्लाह। मजा करें, नशा करें, सारे बॉडी देखें, देखें माशाल्लाह। देखें मैं इनको दोनों को छोड़ के भी दिखाता हूँ आपको। अभी तो ये रंग रूप बनाएंगे, अभी छोटे हैं माशाल्लाह, छोटे हैं बच्चे बहुत। ये देखिए माशाल्लाह, ये माशाल्लाह बच्चा छोटा बच्चा है, ये उससे बड़ा है, दोनों एक ही जोली के हैं, मतलब कि एक ही माँ बाप के हैं। और वो बड़ा चार पर का है ये वाला जो है, और ये दूसरा अभी करने का पर पूरा नहीं है। दोस्तों बहुत शुक्रिया आपका देखने का, वीडियो देखने का, शौक करने का बहुत बहुत शुक्रिया। और शौक अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन भी दबाइएगा और दोस्तों में शेयर कीजिएगा। थैंक यू वेरी मच।